का कहीं बाबू, घर के जिम्मेदारी से थोड़ा सुधर गनी ना। तो तू जो ग्रुप में बैठ के रंगदार बना तड़ा ना, वैसा को ग्रुप हेजे से कंट्रोल होत रहे। तो तनी ध्यान से, ना तो छेदे में देरी ना लगी। का कहीं बाबू, घर के जिम्मेदारी से थोड़ा सुधर गनी ना। तो तू जो ग्रुप में बैठ के रंगदार बना तड़ा ना, वैसा को ग्रुप हेजे से कंट्रोल होत रहे। तो तनी ध्यान से, ना तो छेदे में देरी ना लगी।